निषाद जी प्लीज पिक अप द कॉल। मिस्टर निषाद जी, आपको दिल से चाहने वाले ने आपको याद किया है। कृपया करके आप अपना फोन उठाइए और उनसे ढेर सारी बातें कीजिए। मिस्टर निषाद जी प्लीज पिक अप द कॉल। जल्दी से आप अपना फोन उठाइए, नहीं तो आपका फोन कट जाएगा।